हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बताने वाला हूं कि इफ यू आर एचवीएसी इंजीनियर सो आप रेविट में किस तरह से स्विच कर सकते हैं। मैं आपको बहुत ही सिंपल टिप्स देने वाला हूं। इस टिप्स के लिए समझिए। नंबर 1, इफ यू आर एचवीएसी इंजीनियर, डिजाइन इंजीनियर अगर है तो आपको ड्राफ्टिंग भी आती होगी, तो आप क्या रेविट एमईपी बहुत ही इजीली जा सकते हैं। जैसे कि आपको रेविट का एक कोर्स करना पड़ेगा। रेविट का कोर्स करने के बाद आपको 2-3 प्रोजेक्ट बनाने पड़ेंगे रेविट एमईपी में। उसके बाद रेविट एमईपी मींस आपको एक पर्टिकुलर फील्ड में ही काम कराया जाएगा किसी भी कंपनी में। सपोज आप इफ यू आर एचवीएसी इंजीनियर तो आप सिर्फ एचवीएसी का काम करोगे, देन यू कैन बी अ एचवीएसी रेविट इंजीनियर। थैंक यू सो मच।